सनातन धर्म में एक बात कही जाती है कि धरती के नीचे नर्क है और ऊपर आकाश में भगवान के पास स्वर्ग। सच झूठ क्या है किसी को नहीं पता, पर कुछ सालों पहले वैज्ञानिकों की एक टीम ने धरती के अंदर जाने की कोशिश की और वे 19 साल की मेहनत के बाद 12 किलोमीटर तक अंदर चले भी गए। पर फिर उनके मन में एक जिज्ञासा उठी कि धरती के अंदर आवाजें कैसी होगी। उन्हें लगा कि या तो वैक्यूम होगा या फिर सन्नाटा, पर जो आवाजें उन्हें मिली वो कुछ इस तरह की थी।